नमस्कार। हेल्थ पॉइंटर्स ऑल्टरनेटिव थेरेपी में आपका स्वागत है। आज हमारी चर्चा का विषय है खांसी, सूखी या बलगम वाली। तो हम देखेंगे खांसी के कारण क्या हो सकते हैं, क्यों हमको खांसी आ रही है। तो खांसी आने का कारण है या तो हमारे गले में कहीं पर इन्फेक्शन हो गया है, तो इन्फेक्शन के कारण अगर है तो वो गीली खांसी होगी। सूखी खांसी होती है हमारे शरीर में जल तत्व का अभाव है, टॉक्सिन बढ़े हुए हैं, हम पानी का सेवन कम कर रहे हैं तो टॉक्सिन बना हुआ है। कहीं भी टॉक्सिन या रुकावट है उसको दूर करने के लिए एक फोर्स बनती है हवा की, ताकि वह रुकावट दूर हो जाए। तो हमें ये देखना है कि गले की रुकावट या चेस्ट में कहीं पर रुकावट है जो कि किसी गंभीर बीमारी के कारण नहीं है, सीजनल है, तो उसके लिए एक्यूप्रेशर में किस तरह और कहाँ पर उपचार होगा। यदि कोई टीबी आदि के कारण गंभीर बीमारी है तो उसका नियमित उपचार करके पहले हमें उसे देखना है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि ये सीजनल है या किसी गंभीर बीमारी के कारण है। सीजनल है तो एक्यूप्रेशर में हम उसका कहाँ कहाँ उपचार करेंगे। तो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, खाना हम खा रहे हैं वो नीचे नहीं जा रहा है, रुक रहा है, तो भी एक खांसी का कारण बनता है। बार बार गला एसिड हमारे गले में आता है और एसिड को कम करने के लिए कफ उत्सर्जित होगा, या हम पानी कम पिए हैं तो टॉक्सिन बाहर नहीं जा रहा है, तो हमारे शरीर में विष तत्व, विजातीय तत्व अधिक हो गया है, तो हमको खांसी बनती है। विजातीय तत्व और विष को कम करने के लिए कफ का उत्सर्जन होता है। कफ अगर लंबे समय तक एक जगह पर रह जाए तो इन्फेक्शन पैदा कर देता है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि हम ऐसी चीज़ों का सेवन करें जिनमें विषैले तत्व कम हों। सब्जियां हैं उनको काफ़ी देर भिगा करके, धो करके, छील करके फिर खाएं। और हम देखते हैं कि अब एक्यूप्रेशर में हमें कहाँ कहाँ इसका उपचार करना है। तो हम सबसे पहले, ये गला हमारा है, गला नाक के आसपास, यहाँ देखेंगे कहीं पर दर्द है या किसी जगह पे क्रिस्टल बने हैं, उनको हम एक्यूप्रेशर के द्वारा तोड़ेंगे। गले पर हम अच्छी तरह से उपचार करेंगे। ये ट्रैकिया, श्वास नली हमारी है, इसको हम देखेंगे कहीं इसमें कहीं पर क्रिस्टल तो नहीं है, इसको हम ठीक करेंगे। फिर हमारे एसोफिगस, फूड पाइप, उसको देखेंगे। और ये जो हमारा फंडस एरिया है, जहाँ स्टमक से ऊपर जो खाली, जहाँ पर कोई अंग नहीं है, उस एरिया पर दबाव दे करके देखेंगे। स्टमक को हम अच्छी तरह से दबाव देंगे। स्टमक देख रहे होंगे, स्टमक का दबाव जहाँ से भी हम शुरू करें, यहाँ से करेंगे तो यहाँ एंड करेंगे, इधर से करेंगे तो यहाँ स्टमक एरिया इतना है, हमारा एंडिंग पॉइंट ये होगा। ये पाइलोरिक फ्लेक्चर कहलाता है। तो हम इस पर ट्रीटमेंट देने के बाद दूसरे पैर में, जहाँ हमने यहाँ पाइलोरिक फ्लेक्स पर छोड़ा, उसी हाइट पर हम दूसरे पैर में लेंगे। ये हमारा डियोडेनम है। पहले हम थोड़ा उंगलियों की तरफ जाएंगे, फिर यहाँ से हम एक अर्धगोलाकार दबाव देंगे। डियोडेनम वो जगह है जहाँ पेट से जब छोटी आंत में सब्सटेंस, खाना हमारा शिफ्ट होता है तो उसमें एंजाइम्स मिलते हैं। तो यहाँ पर कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर कहीं दर्द है, कहीं पर कड़ापन है, तो उसको अच्छी तरह करेंगे। स्मॉल इंटेस्टाइन,
ये काल्पनिक हड्डी से काल्पनिक रेखा के नीचे, और ये एरिया हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन का है दोनों पैरों में। ये हड्डी से काल्पनिक रेखा के नीचे यहाँ तक। बाएं पैर में हम ट्रीटमेंट बाहर से एडी की तरफ नीचे अंदर ही लाएंगे। अंदर मीन्स अंगूठे की साइड में। दाहिने पैर में ऊपर का हिस्सा बाहर से अंदर की तरफ अंगूठे की साइड में लाएंगे, लेकिन नीचे जब हम आएंगे तो हम इसे बाहर की तरफ ले जाएंगे। ये हमारा इलिस्कल वॉल है, जहाँ पर छोटी आंत बड़ी आंत से मिलती है। इस वॉल पर प्रेशर देंगे। कई बार आंतें हमारी बड़ी आंत खाली नहीं होती, हमें कब्जी हो तो भी हमें खांसी आती है, हार्निया हो तो भी खांसी आती है। ये सूखी खांसी के कारण है। इसमें कफ नहीं होता, लेकिन कफ होता है जब विजातीय तत्व होते हैं। तो हमने ये बड़ी आंत पर दोनों दाहिने पैर में हमने इलिस्कल वॉल से ऊपर असेंडिंग कोलन, ये लीवर के पास से हम ट्रांसवर्स कोलन पर आए। बाएं पैर में ट्रांसवर्स कोलन और स्प्लीन के ऊपर, यहाँ से हम डिसेंडिंग नीचे जाएंगे। जब हम नीचे पहुँचते हैं तो उल्टा एस आकृति में ये हमारा सिग्मॉइड कोलन है, इस पर दबाव देंगे। हमारी बड़ी आंत नीचे जा कर के इसी शेप में होती है, और रेक्टम पर हम इस तरह ही ट्रीटमेंट देंगे। एडी के पीछे एनएस तक ट्रीटमेंट देंगे। ये डाइजेस्टिव सिस्टम हुआ हमारा। गले पर हमने ट्रीटमेंट दिया। अगर गीली खांसी है तो इतना एरिया, ये एरिया जो मैं बता रहा हूँ, इतने एरिया में हरा रंग लगा लें, हाथ में भी और पैर में भी, तो आप पाएंगे कि बहुत थोड़े समय में ही गीली खांसी आपकी सूखी में परिवर्तित होते हुए ठीक हो जाएगी। अब यही क्रम हम हाथ पर देखते हैं। हाथ पर हम ये गले पर, नाक के आसपास, गले पर भी देखेंगे कहीं क्रिस्टल है, उसको करेंगे। नाखून के चारों तरफ, हर उंगली के टिप को हम दबाएंगे। हम जैसा जानते हैं ऐसे भी दबा सकते हैं, इस तरह भी दबा सकते हैं। इस तरह से 4 उंगलियां हम यहाँ रखते हैं। ये चेस्ट एरिया के बिल्कुल नीचे, ये बिल्कुल ये नीचे, यहाँ प्रेशर देंगे। चेस्ट एरिया में प्रेशर देंगे, गले में प्रेशर देंगे। उसी तरह दूसरे हाथ पर 4 उंगलियों से ये डीप में, चेस्ट के ऊपर, गले में, ये ट्रीटमेंट हमने किया। दाहिने हाथ की छोटी उंगली का नाखून के पास का जो एक जोड़ है, इस पर हम अच्छी तरह से देखेंगे। जैसे कहीं है दर्द मिला तो उसको हम बार बार करके ट्रीटमेंट देंगे। और हम अगर इस तरह से अंगूठा रखें, यहाँ पर रखने पर गले में जो गीलापन है बहुत जल्दी नाक और गले का सूख जाता है। इस उंगली पर यहाँ से दबाव देते हुए हम जाते हैं। एक यहाँ उठी हुआ हिस्सा है, इस पर हम अच्छी तरह दबाव देंगे दोनों हाथों में। ये हिस्से पर अच्छी तरह देंगे, इस तरह दबाव देंगे। और हाँ, जैसा बताया कि ये नाक का हिस्सा है, तो नाक के हिस्से को कवर करते हुए गले तक ये पूरा हम ग्रीन कलर लगा दें। ग्रीन हवा का कलर है, हवा द्वारा उस एरिया को सुखा सकते हैं हम, ये भी हम कर सकते हैं। तो आपने देखा कि खांसी का
एक्यूप्रेशर और भोजन के द्वारा, जल सेवन के द्वारा किस तरह से उपचार होता है। आप इस वीडियो को लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें ताकि वे भी इसका लाभ उठा सकें। हाँ, आपके मन में कोई प्रश्न या शंका है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे हम आने वाले वीडियोज़ में उनका समाधान दे सकें और विषय को विस्तार भी मिलेगा। तो ये आपका सहयोग अपेक्षित है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब न किए हों तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सके। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। नमस्कार।